हेलो एवरीवन, वेलकम टू अर्पिता शर्मा क्लासेस। मैं हूं आपकी एजुकेटर अर्पिता शर्मा और आज हम डिकोड करने जा रहे हैं द हिंदू न्यूज़पेपर डेटेड 7th of July 2021। सो 5th एंड 6th जुलाई 2021 द हिंदू न्यूज़पेपर एनालिसिस वाज नॉट अपलोडेड। द आंसर इज सिंपल, to give you time to decode the newspaper yourself. In the initial newspaper analysis lecture series only, I have told you, I have informed you in advance that I will be taking 2 days off in alternative weeks. Why? To give you a chance to decode and analyze the newspaper yourself. आपको एक चांस देने के लिए कि कैसे खुद से विदाउट बींग डिपेंडेंट ऑन एनी वीडियो लेक्चर आप करंट अफेयर्स को डिकोड कर सकते हो, एनालाइज कर सकते हो सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसके लिए हम हर ऑल्टरनेटिव वीक में 2 दिन तो ऑफ रखेंगे ही रखेंगे, तो ये आपका चांस है। नाउ फ्यू स्टूडेंट्स कमेंटेड, नॉट मेनी बट यस 2-3 स्टूडेंट्स कमेंटेड, मैम वी वांट द एनालिसिस ऑफ 5th एंड 6th जुलाई आल्सो। व्हाई डू यू वांट इट? कैन यू नॉट योरसेल्फ एनालाइज द न्यूज़पेपर? दोस 2 डेज आर एन ऑफ डे फॉर ऑल ऑफ यू। आपके लिए एक ऑफ डे है वीडियो लेक्चर सीरीज को पे डिपेंडेंट होने के लिए, ठीक है? तो इसीलिए डोंट बी डिपेंडेंट। द सोल मोटो ऑफ दिस लेक्चर सीरीज ऑन द हिंदू डिकोडेड इज जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड हाउ टू रीड द न्यूज़पेपर योरसेल्फ बाय मैचिंग द करंट अफेयर्स विद द सिलेबस। ओके, सो आई होप यू मस्ट हैव रेड द न्यूज़पेपर योरसेल्फ ऑन 5th एंड 6th जुलाई। Now let's start the decoding of today's Hindu newspaper. The first important article is e-waste disposal. LG seeks means to integrate unorganized sector. So the LG Anil Baijal, Delhi ke jo LG Anil Baijal, he was heading a review meeting. There was a review meeting which was going on related to the e-waste management. Now e-waste management ke upar na question aapka 2019 mein फ्री में आ चुका है, तो दैट इज वाई इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट टू स्टडी दिस। ओके, सो ई वेस्ट रूल्स 2016 यू हैव टू स्टडी देम बिकॉज क्वेश्चन ऑलरेडी हैज बीन आस्क्ड इन 2019 प्री। ऑल्सो द क्वेश्चन केम इन एसे पेपर ऑल्सो, सो दिस टॉपिक इज रियली इंपॉर्टेंट। हाउ डू यू अंडरस्टैंड विच आर्टिकल इज इंपॉर्टेंट? ओनली इफ यू हैव गॉन थ्रू द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर एंड द सिलेबस ऑफ द एग्जाम फॉर विच यू आर प्रिपेयरिंग। इफ यू हैवंट डन एनी ऑफ द टू, यू नो, आइदर स्टडिंग द PYQ or going through the syllabus, then it's very hard for you to understand what to study and what not to study. Now here the LG was chairing a meeting reviewing the e-waste management in the capital. तो e-waste management दिल्ली में कैसे हो रहा है उसको review करने की एक meeting LG ने conduct की है. Now here the e-waste, what is e-waste? The word e over here, it means electronic. E-waste means electronic waste and it is described it is used to describe the old, the discarded electronic appliances that we throw away, we discard them away. For example, the computer spare parts or consumable parts of the mobile phones, batteries, etc., chargers, etc. So it is categorized into 21 types. Total 21 types ki e-waste hote hain, but usko humne 2 broad categories mein divide kiya hai. Pehla ho gaya aapka waste jo consumer electrical electronic waste hote hain, refrigerator ke parts, ACs ke parts, etc. Second is a type of weight waste which is related to IT and communication equipment, telephones, mobile phones, batteries, chargers, computer parts, keyboards, mouse, etc. Okay, these are the 2 broad categories that we classify the e-waste into. Now here, right now, what is required? After the review meeting, what was finally concluded that we need to set up e-waste processing units. We need to prioritize setting up the e-waste processing units. कैसे e-waste को जो फेंक दिया जाता है उसको कैसे process करना है उसके लिए एक special unit तैयार करना पड़ेगा. And we need to ensure scientific, efficient and environmentally safe disposal of all the types of electronic waste. That is important. Okay? So this was about the article e-waste. Now this is important for prelims because questions have already been asked on e-waste management rules. Now coming on to the next article, before that here's a small announcement for all of you. Unacademy has launched Unacademy Promise. Now here, if you purchase 2-year and above subscription on Unacademy Plus, Unacademy offers you a promise that we will give you 1 year extra extension free of cost if you do not clear UPSC exam with the 2-year subscription. At you know, unfortunately agar aisa ho jaye ki कुछ मार्क्स से आपका क्लियर ना हो पाए यूपीएससी 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन लेने के बावजूद भी, तो हम 1 साल का अनअकैडमी आपको प्रॉमिस करता है कि वो आपको एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन प्रोवाइड करेगा अनअकैडमी प्रॉमिस के तहत. ओके, एंड ऑल्सो नाउ यू कैन अवेल 10% डिस्काउंट इफ यू यूज कोड अर्पिता 10.
आप देख सकते हो कि अनअकैडमी ने प्रोवाइड किया है वन सब्सक्रिप्शन टू क्रैक इट ऑल. सो इफ यू टेक अ कॉम्बो पैकेज फॉर एग्जांपल जीएस प्लस ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन देन यू विल बी गेटिंग टोटल 35% डिस्काउंट 10% डिस्काउंट बाय यूजिंग दिस कोड अर्पिता 10 एंड 25% डिस्काउंट इफ यू आर टेकिंग अ ऑप्शनल ऑल्सो विद द जीएस सब्सक्रिप्शन. टोटल 35% डिस्काउंट. द लिंक्स आर गिवन बिलो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. यू कैन गो थ्रू देम. ओके. एंड ऑल्सो इफ यू टेक अ वन ईयर और मोर सब्सक्रिप्शन ऑन अनअकैडमी प्लस ना यू विल बी गिवन 20 books free of cost which will be covering your entire pre and main syllabus, previous year question papers and they are updated with current affairs as well. These books are for Hindi medium students also, for both English and Hindi medium students. Agar aap Hindi medium ke student ho to aapko Hindi mein bhi ye kitabe milegi and physically they will be sent to your house. Okay, so no need to worry about the books or the resources from where to study. Unacademy will provide that all for you. In case you feel any kind of financial burden or financial obstacle in subscribing to Unacademy Plus, don't worry. Now Unacademy is providing loan for UPSC also at 0% interest rate and zero processing fees with no hidden charges and minimal paperwork. So the loans form link is given below in the description box. You can check that out as well. और हर आपको पता है संडे को अनअकैडमी का कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट तो होता ही है, तो आप इस पे भी इनरोल कर सकते हो. अर्पिता 10 कोड यूज करो, फ्री ऑफ कॉस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट में इनरोल करो एंड स्टैंड अ चांस टू विन स्कॉलरशिप्स वर्थ ₹4 crore एवरी संडे 11 AM इन द मॉर्निंग. सो दीज आर द वंडरफुल ऑफर्स दैट अनअकैडमी इज प्रोवाइडिंग टू ऑल ऑफ यू टू फुलफिल योर एस्पिरेशंस ऑफ बिकमिंग एन ऑफिसर. मेक श्योर दैट यू गो थ्रू ऑल ऑफ दीज ऑफर्स. लिंक्स आर गिवन बिलो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. The next important article, panel on Naga issue to meet on July 9. अगेन नागा इंसर्जेंसी बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है. ये इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड. इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ जीएस पेपर 3 इंटरनल सिक्योरिटी. सो द पैनल ऑफ नागा इशू इज गोइंग टू मीट ऑन जुलाई 9. अभी परसों मिलने वाला है पैनल. देयर इज अ कोर कमिटी ऑफ पैनल सेटअप बाय द नागालैंड गवर्नमेंट. व्हाई दिस कमिटी पैनल हैज बीन सेटअप? इट हैज बीन सेटअप टू परस्यू द नागा पोलिटिकल इशू विच हैज शेड्यूल्ड इट्स मीटिंग ऑन जुलाई 9. नागा का जो इंसर्जेंसी हो रही है वहां पर जो पोलिटिकल चल रहे हैं उस मैटर को रिजोल्व करने के लिए, उस मैटर को के पे डिस्कशन करने के लिए जुलाई 9 को मीटिंग होने वाली है पैनल की. सो हियर हु आर द नागास? नागास आर हिल पीपल. दे बिलोंग टू द इंडो मोंगोलॉइड फैमिली. दिस इंफॉर्मेशन इज इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स. नागास जो है वो हिली एरियाज में रहते हैं और वो इंडो मोंगोलॉइड फैमिली को बिलोंग करते हैं. ये कोई एक सिंगल ट्राइब नहीं है, ये एक एथनिक कम्युनिटी है जो नागालैंड में रहती है. ठीक है. नाउ व्हाट इज इंसर्जेंसी? Now I told you about Naga insurgency. What do you mean by the word insurgency? It has been defined as a very protracted struggle which is conducted methodically. Bahut method ke sath, with proper strategy and planning. Any kind of struggle that is carried out step by step to attain the intermediate objectives which can lead to finally overthrow the existing government or the order. That is insurgency. Jo wahan par ek particular state mein existing government hai ya order hai usko overthrow karne ke liye dheere dheere jo hum step by स्टेप यू नो इंटरमीडिएट एक्शंस लेते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं इंसर्जेंसी, उस ऑर्डर के अगेंस्ट. सो दिस कैन बी यू नो देयर कैन बी डिफरेंट रीजंस व्हाई इंसर्जेंसीज टेक प्लेस. दे कैन टेक प्लेस बिकॉज ऑफ रिलीजियस इशू, एथनिसिटी और लैंग्वेज बेस्ड इशूज एज वेल. द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, सुपर सेंसरशिप MP's panel grills ministry. अभी 2-3 days back ना there was an editorial in the Hindu newspaper by Kamal Hassan, a very famous actor of the South, Kamal Hassan sir. He was criticizing the Cinematograph Amendment Bill 2021. Now another news has been reported by the Hindu newspaper, that is today, the super censorship. So the it is important for GS paper 2. So the Standing Committee on Information and Technology, which is headed by Congress leader Shashi Tharoor ji. It grilled the Ministry of Information and Broadcasting on the super censorship clause which has been introduced in the draft Cinematograph Bill 2021. Cinematograph Amendment Bill 2021 pass hua hai jisme ek clause dala gaya hai jo ki hai super censorship clause. Isko lekar controversy hai, isko lekar grill kiya ja raha hai. In the draft there is a provision which allows the government
टू ऑर्डर रीसर्टिफिकेशन फॉर अ फिल्म ऑलरेडी सर्टिफाइड बाय द सीबीएफसी। सीबीएफसी क्या करती है, सर्टिफिकेशन देती है फिल्म्स को कि ये कौन से कैटेगरी के लोग देख सकते हैं। तो इस सुपर सेंसरशिप क्लॉज के तहत गवर्नमेंट भी रीसर्टिफिकेशन ऑर्डर कर सकती है। अगर एक बार सीबीएफसी ने ऑर्डर दे दिया, गवर्नमेंट फिर से उसे रीसर्टिफाई करने के ऑर्डर दे सकती है। नाउ हियर द क्रिटिसिज्म इज दैट गवर्नमेंट इज टेकिंग एवरीथिंग इन देयर ओन हैंड्स। दे आर ट्राइंग टू यू नो यू कैन से होल्ड कंट्रोल, एक्सट्रीम कंट्रोल ओवर एवरी सिंगल थिंग, राइट। हर कोई भी सेक्टर हो, कोई भी एरिया हो, हर चीज पे गवर्नमेंट अपना सुपर कंट्रोल इम्पोज करने की कोशिश कर रहा है। गवर्नमेंट सेज द क्लॉज वुड ओनली बी इन्वोक्ड इफ कंटेंट ऑफ फिल्म इम्पिंच्ड ऑन सिक्योरिटी एंड इंटेग्रिटी। गवर्नमेंट इज यू नो हाइडिंग बिहाइंड द वेल ऑफ सिक्योरिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ द नेशन। दे आर सेइंग वी आर यू नो इम्पोजिंग सुपर कंट्रोल बाय जस्ट बिकॉज टू लुक आफ्टर द सिक्योरिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ द नेशन। हम ऐसी थोड़ी रीसर्टिफिकेशन दे देंगे। अगर लगेगा फिल्म का कोई कंटेंट सिक्योरिटी या इंटेग्रिटी ऑफ द नेशन के अगेंस्ट है तो हम रीसर्टिफिकेशन ऑर्डर करेंगे। बट जब द इशू इज why should this part to adjudicate be vested with a bureaucrat when there were existing penal provisions to deal with such situation? Did the ministry felt it necessary to incorporate this in the bill when existing punishments are given if in case a film content is impinging the security and integrity of the nation? And for that punishments and penal provisions are already in existence, why this the need of super clause? Okay, so that is why. Now here, you know, besides all this, Supreme Court order was passed in 2000, which says that government could not exercise revisional powers on the films which are already being certified by CBFC. Then why the super clause? Government is going against the Supreme Court order. That is wrong. आप judiciary के ही order के against जा रहे हो। तो ये सारे questions पूछे गए हैं government से इस particular न्यूज में, ठीक है। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द की प्रोविजंस इन द ड्राफ्ट बिल। अभी ये ड्राफ्ट बिल है, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना। एज बेस्ड सर्टिफिकेशन, इट सीक्स टू इंट्रोड्यूस द एज बेस्ड कैटेगराइजेशन एंड क्लासिफिकेशन। सो बेसिकली इट विल प्रपोज टू डिवाइड द एग्जिस्टिंग कैटेगरीज, जो आपका यू यू ए और ए वाली कैटेगरीज होती है ना, उसको अभी डिवाइड किया जाएगा फर्दर। यू ए 7+, यानी कि 7+ बच्चे देख सकते हैं, अंडर अडल्ट 13+ एंड अंडर अडल्ट 16+। देन प्रोविजन अगेंस्ट पायरेसी, दैट इज जो अब आप फिल्म को यू नो रिलीज होने से पहले ही जब आप लीक कर देते हो और यू नो डीवीडीज वगैरह के फॉर्म में बेचते हो, दैट इज पायरेसी। सो एट प्रेजेंट देर आर नो इनेबलिंग प्रोविजंस टू चेक फिल्म पायरेसी। वायलेशन शैल बी पनिशेबल विद इम्प्रिजनमेंट एंड फाइन एंड द इटर्नल सर्टिफिकेशन। इट प्रपोजेस टू सर्टिफाइ फिल्म फॉर परपिचुअटी, दैट मीन्स करेंटली देखो सर्टिफिकेट इशूड बाई सीबीएफसी इज वैलिड फॉर 10 years, नाउ दे आर प्रोवाइडिंग इटर्नल सर्टिफिकेट, ठीक है। तो आने वाले टाइम तक जितना भी टाइम है तब तक सीबीएफसी के द्वारा जो सर्टिफिकेट है वो यू नो उस पर लागू रहेगा। सो दीज आर द की प्रोविजंस ऑफ द ड्राफ्ट बिल। पॉइंट इज क्लियर। द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, टेली लॉ सर्विसेज एम्पावरिंग वॉइसलेस। सो द रीसेंट इवेंट टू मार्क कवरेज ऑफ मोर देन 9 लाख बेनिफिशरीज ऑफ द गवर्नमेंट्स टेली लॉ स्कीम वॉज सेलिब्रेटेड। मिनिस्टर वॉज अड्रेसिंग एन इवेंट टू सेलिब्रेट दैट सो मेनी पीपल नाउ आर कवर्ड अंडर द टेली लॉ स्कीम। वॉट इज दिस टेली लॉ स्कीम? इट वॉज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस। यू हैव टू रिमेंबर विच मिनिस्ट्री इज इन्वॉल्व। टेली लॉ है तो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस इन्वॉल्व है, बट टेली वर्ड आ रहा है बिकॉज ऑफ टेली वर्ड। हेयर वी हैव अनदर मिनिस्ट्री also, Ministry of Electronics and IT. Both of these ministries jointly launched this tele-law service in 2017 to address cases at the pre-litigation stage. Now the Common Service Centers program is an initiative of Ministry of Electronics and IT that serves as the access points for delivery of various kind of electronic services to the villages in India. Under this program, these tele-law services have been enacted, which are presently operating in 633 districts and 34 states or union territories. Okay, now इस प्रोग्राम के थ्रू क्या होता है, स्मार्ट टेक्नोलॉजी जो होती है ना, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, इंस्टेंट कॉलिंग की, टेलीफोन्स की, ये सीएससी के थ्रू पंचायत लेवल पर विलेजेस तक पहुंचाई जाती है। ओके, कमिंग ऑन टू द लास्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इथियोपिया रिज्यूम्स फिलिंग डिस्प्यूटेड डैम। सो हियर इथियोपिया स्टार्टेड द सेकंड फेज ऑफ फिलिंग द ग्रैंड इथियोपियन रेनेसांस डैम। नाउ व्हाट इज दिस ग्रैंड इथियोपियन रेनेसांस डैम? सो इट इज अ मेगा डैम ऑन द अपर ब्लू नाइल रिवर।
एंड द डैम इज अफ्रीकाज लार्जेस्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट. व्हेन इट विल बी कंप्लीटेड इट विल बी अफ्रीकाज लार्जेस्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट. एंड द प्रोजेक्ट इज लेड टू एन ऑलमोस्ट डेकेड लॉन्ग डिप्लोमेटिक स्टैंड ऑफ बिटवीन इथियोपिया एंड द डाउन स्ट्रीम नेशंस ऑफ द रिवर नाइल, इजिप्ट एंड सूडान. तो इजिप्ट एंड सूडान क्या करते हैं, इस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट है. वो बोलते हैं कि हमारे पास जो पानी आता है उसको रिस्ट्रिक्ट कर देगा ये प्रोजेक्ट. इसीलिए इथियोपिया, इजिप्ट और सूडान के बीच में क्लैशेस चल रहे हैं इस प्रोजेक्ट को लेकर. सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडे. आई होप यू एंजॉय टूडेज लेक्चर सीरीज. इफ यू रियली एंजॉयड इट देन डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.